कहते हैं कोई शहर अपने लोगों से बनता है, पर बरेली एक वक्त ऐसा शहर था जो अपने पार्कों से जिया करता था। हवा में गुलाब की खुशबू, सड़कों पर आम के झुरमुट, बेंचों पर बैठे बुजुर्ग और पेड़ों की छां में खेलते बच्चे, यही थी उस दौर की बरेली। उस वक्त अंग्रेजी हुकूमत थी, पर बरेली की जनता के दिल में थी आजादी की हरियाली। शहर के चारों कोनों में चार बड़े पार्क थे: मोती पार्क, जुबली पार्क, सिटी इम्प्रूवमेंट पार्क और कंपनी गार्डन। मोती पार्क तो जैसे शहर की आत्मा था। यहाँ सभाएं होती, भाषण गूंजते, कवि अपनी कलम की आग दिखाते। यहीं बापू के अनुयायी बोले, यहीं किसानों की आवाजें उठी और यहीं बच्चे पतंगे उड़ाते हुए स्वप्न देख रहे थे। एक दिन ये हवा आजाद हो गई। मंचों पर नामों की रोशनी थी: गोविंद वल्लभ पंत, अरुणा आसफ अली, जयप्रकाश नारायण, अटल बिहारी वाजपेयी, यहाँ तक कि एन जी रंगा और प्रोफेसर गोपाल जैसे नेता भी इस मिट्टी पर बोले। इसी पार्क की घास पर जनता ने नारे लगाए। कभी यह बरेली झुमके से नहीं, अपने पार्कों से पहचानी जाती थी। हरियाली उसका गहना थी, फूलों की क्यारियां सजती, लोहों की बेंचों पर लोग अखबार पढ़ते और जूली पार्क की चंपा चमेली की खुशबू से पूरा शहर महक उठता था। लिखा था वहां, फूल तोड़ना मना है, और लोग सचमुच उस इबारत का आदर करते थे। लेकिन वक्त बदला। आज वही पार्क सीमित रह गए स्मृतियों में। जहां कभी क्रांतिकारी भाषण होते थे, वहां अब सीमेंट की दीवारें और मकान हैं। जहां बच्चे खेलते थे, वहां ट्रैफिक का शोर है। नगर निगम ने नाम तो बदल दिए। कंपनी गार्डन बन गया सुभाष पार्क, मोती पार्क बन गया गोविंद वल्लभ पंत पार्क, पर जो आत्मा थी ना, वो कहीं खो गई है। ना हरी घास बची, ना क्यारियां, बस कुछ पुराने बरगद हैं जो अब भी शायद कभी के ठहाकों की याद दिलाते हैं। किसी लेखक ने लिखा, ब्रिटिश काल में बरेली पार्कों का नगर कहलाता था और आज उजाड़ नगर बना दिया गया है। सच ही तो है, बरेली की पहचान सिर्फ झुमका नहीं है, वो तो उस शहर की सांसों में बसी हरियाली थी। कभी किसी शाम अगर आप पुराने बरेली की गलियों से गुजरें तो जरा ठहरिए। मोती पार्क के उस पुराने गेट के पास अगर ध्यान से सुनेंगे तो शायद आपको अब भी सुनाई दे किसी बच्चे की खिलखिलाहट, किसी सभा का नारा, या हवा में घुली वो पंक्तियां, फूल तोड़ना मना है। पर लोग तोड़ते नहीं थे, क्योंकि तब शहरों में सिर्फ पार्क नहीं, संवेदनाएं भी होती थी।